हेलो दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी के लिए यहाँ पे एक छोटा सा अपडेट है। दोस्तों, फॉर्म भराने का डेट आपको पता होगा कि 21/1/2026 था। 21/1/2026 से फॉर्म भराना शुरू होने वाला था, लेकिन ये डेट अब रिवाइज हो गया है और ये 31/1/2026 से दोस्तों अब आप फॉर्म भर सकते हैं। और ये डेट पहले 20/2/2026 तक था फॉर्म भरने का लास्ट डेट, लेकिन अब ये 2/3/2026 हो गया है। दोस्तों, ऐसे ही रेलवे से जुड़े सारे अपडेट्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।